नमस्कार दोस्तों, ये पहलगाम है जिसे मिनी स्विट्जरलैंड कहा जाता है। 4 दिन बाद, आतंकी हमले के 4 दिन बाद आज पहलगाम का ये बाज़ार, ये मार्केट खुला है। 4 दिन से ये बाज़ार, ये मार्केट 22 तारीख के आतंकी हमले के बाद से बंद था। आतंकी हमले के विरोध में ये सारे दुकानदार गमज़दा थे, दुखी थे। जो कुछ हुआ उसको लेकर उनके भीतर भी बहुत तकलीफ थी और भावनात्मक तौर पर ऐसा लग रहा था कि ऐसा जघन्य अपराध हुआ है पहलगाम में आतंकियों की तरफ से। उस आतंक की घटना के विरोध में ये सब दुकानदार यहाँ जो पहलगाम के हैं गमज़दा होकर पिछले 3 दिनों से तरह तरह से विरोध प्रदर्शन कर रहे थे, आतंक के खिलाफ अपनी आवाज़ बुलंद कर रहे थे। आज चौथे दिन यह बाज़ार खुला है। अगर आतंकी हमला नहीं हुआ होता तो आज अप्रैल के इस आखिरी सप्ताह में यहाँ सैकड़ों लोग होते, हजारों टूरिस्ट होते पहलगाम में, सारे होटल्स फुल बुक थे 100%। लेकिन हुआ क्या है कि बीते 3 दिनों में 90 से 95% होटल्स के कमरे खाली हैं, 2-4-5% टूरिस्ट हैं, सन्नाटा है, सड़कों पर भी सन्नाटा है, दुकानें खुली हैं लेकिन ग्राहक नहीं है। तकलीफ भी है, चिंता भी है, भविष्य को लेकर भी है और तमाम तरह की बातें सरकार की तरफ से की जा रही है। चेतावनियाँ, पाकिस्तान को चेतावनी, आतंकी संगठनों को चेतावनी, उनके खिलाफ कार्रवाई, वो सारी बातें। लेकिन कश्मीर की आवाज़, पहलगाम के लोगों की आवाज़, जो यहाँ दुकानदार हैं वो क्या सोचते हैं उस घटना के बाद, आतंकी घटना के बाद, और अब चौथे दिन उनके जहन में क्या चल रहा है, इसको सुनने समझने के लिए मैं पहलगाम आया हूँ। क्योंकि चैनल्स पर बहुत सारी चीज़ें देखते हैं, उससे लग रहा है कि सरकार बहुत कुछ कर रही है, यहाँ हमला हो रहा है, वहाँ हमले की तैयारी है, ये एक्शन होगा, वो एक्शन होगा। लेकिन कश्मीर की आवाज़, कश्मीरियों की आवाज़ को यहाँ से मैं चाहता हूँ देश तक पहुँचे। इसलिए बहुत सारे लोगों से मैंने आग्रह किया कि आपसे बात करना चाहता हूँ। ये लोग सशंकित भी होते हैं, आशंकित भी होते हैं। इन्हें लगता है कौन चैनल वाला आया, ये कहेंगे क्या, चलेगा क्या। इन्हें ये भी चिंता होती है कि इन्हें कहीं आतंक या आतंकवाद से जोड़कर पेंट तो नहीं किया जाएगा। मुझे भी सबको समझाना, बताना पड़ा कि मैं दिल्ली से आया हूँ। मैं चाहता हूँ आप जो कहेंगे वही रिकॉर्ड होगा और वही दुनिया को मैं दिखाना चाहता हूँ। आप कहना क्या चाहते हैं, आपके दिल में क्या है, पहलगाम के लोगों के दिल में क्या है। आप सारे लोग यहाँ के शॉपकीपर्स हैं मोटे तौर पर? लोकल्स हैं, शॉपकीपर्स भी है, सबकी दुकानें सामने हैं यहाँ ऑलमोस्ट सबकी दुकान। तो जैसे इस मार्केट को क्या कहते हैं? ये मेन बाजार है पहलगाम का। पहलगाम का। तो अगर जैसे शुरू में मैंने जैसे इंट्रो में कहा कि अगर यहाँ 22 तारीख को जो आतंकियों का हमला हुआ वो नहीं हुआ होता तो आज यहाँ बहुत भीड़ होती। यहाँ का सिचुएशन इस टाइम तो डिफरेंट होना था क्योंकि अभी तो वीकेंड भी है और इस टाइम जो यहाँ का टूरिस्ट रश और लोकल रश था वो पीक पे था। सो यहाँ पे ऑलमोस्ट रूम मिलना और पार्किंग मिलना इम्पॉसिबल था। सो अब ये जो इंसिडेंट, अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट जिसको हम बोलेंगे, अव्वल तो होना नहीं चाहिए था। अब ये जो अब हो गया है तो उसके बाद चलिए बिज़नेस का तो या बाकी चीज़ों का तो इंसान दरगुजर कर सकता है, बट जैसे जो लॉसेस हुई है वी आर मोर कंसर्न अबाउट दैट। नहीं होना चाहिए था और हम बार बार यही कहेंगे कि नहीं होना चाहिए भी, क्योंकि ऐसी घटना जो 2 दिन पहले घटी है यहाँ पे, उसमें बेगुनाहों की जान गई है। और चाहे कोई भी हो, किसी भी एरिया का हो, किसी भी मुल्क का हो, किसी भी स्टेट का हो, जान तो जान ही होती है और वो बहुत ही एक ऊपर वाले की क्रिएशन होती है। उसको सेव करना और उसका टेक केयर करना भी एक मुझे लगता है कि इंसान की रिस्पॉन्सिबिलिटी है और इर्द गिर्द की जो सोसाइटी है उनकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। हालांकि ये टूरिस्ट प्लेस है, 24/7 ये खुलता है और सालों साल चलता है। और जहाँ तक हम भी अब अपनी एज में, इस एज में आए हुए, हमने भी आज तक कभी सुना नहीं था कि यहाँ पे ऐसा वैसा कुछ हुआ है। जो पीक टाइम पे यहाँ पे डिस्टर्बेंस थी, जो हम अपने पेरेंट्स वगैरह से सुनते हैं, अपने बड़े बुज़ुर्गों से सुनते हैं कि पहलगाम एक ऐसी जगह थी जहाँ पे आज तक कभी ना कुछ ऐसा हुआ और ना होगा। अब जो हुआ है वो क्यों हुआ है, हमारे जहन में ये सवाल भी है। और चूँकि सिक्योरिटी के हवाले से अगर बात करें, सिक्योरिटी लेवल हमारा मुझे लगता है टॉप वर्ल्ड, मतलब जहाँ पे दुनिया में सबसे ज़्यादा सिक्योरिटी हमारे यहाँ कश्मीर में है। मोर देन 7.5 लाख जैसे बोलते हैं फिगर्स, हमें तो एग्जैक्ट पता नहीं है, ज़्यादा भी हो सकते हैं, कम भी हो सकती है।
हम उसी चीज़ को लेके परेशान हैं। अगर हर किसी कोचे में, हर किसी गली में यहाँ पे बंकर्स है, हमारे जवान सेना यहाँ पे होती है, तो इस ख़ास एरिया में एक तो वहाँ पे एक अगर आप साथ में वहाँ अगर आपने विज़िट किया होगा, उसके कुछ ही डिस्टेंस के नीचे एक बेस कैंप है, और पीछे जो ये ग्राउंड जो पीछे जिसको बाइसरन बोलते हैं, ये सालों दर साल चलता आ रहा है और ये कभी बंद नहीं हुआ था, और ना ही उस टाइम पे हमने ये सुना है कि कोई घटना घटी है। अब ये जो अनफॉर्चुनेट गुजरा है, तो वी आर वेरी वी आर सफोकेटेड बाय दिस थिंग। बाकी बिजनेस के हवाले से वी आर नॉट कंसर्न अबाउट द बिजनेस। मैं ये फ्रैंकली बोलना चाहता हूँ, दुकानदार हो, होटल वाला हो या बाकी चीज़ें, दुख सबको है, अंदर अंदर से सब घुटे हुए हैं। लेकिन हमारा जो मेन कंसर्न है वो है कि जो डेड बॉडीज़ यहाँ से गई है, वो मुझे लगता है दैट विल हॉन्ट अस द रेस्ट ऑफ द एरिया एंड द सोसाइटी। एंड मैं इस स्टेट की बात कर रहा हूँ, जम्मू एंड कश्मीर स्टेट, ये सालों दर सालों डेकेड्स इसका ये इम्पैक्ट चलता क्या है। शुभ नाम है आपका? मेरा नाम एडवोकेट शाहिद ऋषि है। शाहिद ने कहा कि जो डेड बॉडीज यहाँ से गई है वो साल दर साल हॉन्ट करेगी। यही कश्मीर के लोग, जहाँ भी मैं जा रहा हूँ, यही बोल रहे हैं, और ये एक भावनात्मक तौर पर दिल से महसूस कर रहे हैं कि जो हुआ गलत हुआ। इसलिए कश्मीर में अलग अलग जगह विरोध प्रदर्शन आप देख रहे होंगे, श्रीनगर में, पहलगाम में, ये आवाज़ें यहाँ से आ रही है। वो लग रहा है कि जो हुआ वो गलत हुआ, और उस दुख में ये भी शामिल है, उन परिवारों के दुख में जिनके परिजनों की हत्या हुई बर्बरता से, दरिंदगी के साथ। आपका शुभ नाम? जी, मेरा नाम उमर अली है। मैं उमर यहाँ लोकल मार्केट शॉपकीपर हूँ। तो उमर अली, मैं तो चौथा दिन है, दुकान बीच में 3 दिन लगभग बंद थी शायद पूरी तरह से, आज के लिए। जी आज तो क्या महसूस करते हो जो हुआ उसके बाद, क्या आपके दिल में है? क्या देखिए, जो इंसिडेंट हुआ, मैं अपनी तरफ से ये कहूँगा, अपनी तरफ से क्या पूरी कश्मीरी कौम यही कह रही है, ये एक अनह्यूमन एक्टिविटी थी जो कि यहाँ पे घटी है। मैं उस टाइम यहीं पे मौजूद ही था अपने शॉप पे ही। हाँ। जब ये इंसिडेंट हुआ तो बहुत ही बुरा हुआ। पूरी कश्मीरी कौम इसकी मजम्मत करता है। हम सारे कश्मीरी लोग, एक आपके हवाले से मैं ये बात पहुंचाना चाहूँगा, हम लोग अमन पसंद लोग हैं यहाँ पे। हम लोगों ने कभी यहाँ पे अमन चैन को ख़राब करने की कोशिश नहीं की। हम लोग चाहते हैं बाहर से लोग आए, हम लोग उनके साथ इंटरेक्ट होते हैं, एक अच्छा एक्सपोजर हमको भी मिलता है। सबसे मेन चीज़ आज मुझे वो खलती है, जो मैं अपनी बात करूँ। अब बहुत सारे हमारे मीडिया रिपोर्टर्स इसको गलत वे में लेके जाते हैं, हिंदू मुस्लिम करा रहे हैं आपस में। आखिर कब तक हम कश्मीरी लोग ये सब बर्दाश्त करेंगे? हम ही लोग पिसते हैं, उस साइड से लड़ाई हो, इस पार से लड़ाई हो, बीच में हम कश्मीरी लोग कब तक बर्दाश्त करेंगे? और एक सवाल हमारी अपनी सरकार से भी करना चाहूँगा, बहुत बहुत मन से ये करना चाहूँगा, और इस चीज़ का मुझे जवाब भी चाहिए अपनी सरकार से। एक तरह से तो हमारी सरकार ये दावे करती है कि आप एक सुरक्षित हाथों में हैं, और दूसरी तरह ये पहलगाम जैसे इंसिडेंट होते हैं तो बहुत अनह्यूमन वाली एक्टिविटी हुई है। हम लोग, पूरी कश्मीरी कौम ये चाहते हैं कि इस चीज़ का कोई हल निकले। बाकी बिज़नेस होता रहेगा, सारी चीज़ें होती रहेंगी, बट जिनके जान गए उनका क्या, सवाल ये है। उसमें जैसे तस्वीरें देखी हम लोग तो मतलब वो तस्वीर आज भी याद करता हूँ तो मन भीतर ही भीतर इतना दुखी होता है कि तस्वीर देखकर आंखों में आंसू आते हैं। कोई किसी की शादी हुई, हनीमून मनाने आई है, क्या गलती है? उसकी क्या गलती? वो इतनी शॉक्ड होगी कि उसको सालों साल उसके बहुत सारे न्यूज़ रिपोर्टर्स ना ये सवाल यहाँ की कश्मीरी आवाम से करते हैं। आपको ये सवाल सरकार से करना चाहिए। यहाँ पे सिक्योरिटी हमें सरकार, एक आम नागरिक नहीं कर सकता ना वहाँ पे सिक्योरिटी डिप्लॉय। ये यहाँ की सरकार, आप उनसे सवाल करिए। आप आम जनता से मत पूछे। मैं तो यही कहूँगा, हम लोग बस बर्दाश्त कर रहे हैं। कोई भी मसला हो, कश्मीरी पिसता है। अभी हमारे बाहर स्टूडेंट्स जो बेचारे अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, उनके ऊपर अत्याचार हो रहा है, बिला वजह उन्हें मारा जा रहा है, पीटा जा रहा है। अब उनकी फैमिलीज, अब और एक मसला क्रिएट हो जाएगा, उनकी फैमिली सड़कों पे आएंगी। सरकार, लोगों को ये समझना चाहिए, सरकार को मुद्दे चाहिए राजनीति करने के लिए। तो इस चीज़ से थोड़ा आप दूर रहिए। हमारी मैसेज यही रहेगी पूरे हमारे देश भर के लिए। क्या सबूत दे कश्मीरी आपको? कौन सा सबूत चाहिए अब आपको? हम इस देश के रहने वाले हैं। एक जान ही थी हमारे आदिल के पास, वो भी आपको सौंप दी। और क्या चाहिए? जान से बढ़कर है कुछ? हम लोग पक्के हिंदुस्तानी हैं, यहाँ पे सब लोग हिंदुस्तान के साथ हैं। बट बार बार आप ये सवाल करते तो हमारा भी दिल दुखता है। क्यों हम ही से आप पूछते? आप किसी आसामिस से क्यों नहीं पूछते? किसी गुजराती से क्यों नहीं पूछते? केवल कश्मीरी ही मिला है आपको इस देश में।
ये दर्द है हम लोग पढ़े लिखे लोग हैं यहाँ पे। अगर आप इस मार्केट का सर्वे करेंगे नीचे से ऊपर तक, नियर अबाउट आपको कम से कम कुछ नहीं मिलेंगे तो 60 MBA स्कॉलर्स मिलेंगे। और बाहर से बहुत सारी मीडिया रिपोर्ट चैनल वाले आते हैं यहाँ पे, ऐसी रिपोर्ट करते हैं कि मन दुख जाता है। मैंने आपको भी रिपोर्ट करने से मना किया था, मैंने चाहा था कि मैं आपको नहीं बोलूँ कुछ भी, आपने फिर अपनी चैनल ये के बारे सही में है बताया कि जो मैं चीज़ रुका, है, fact है। मैं रुका तो ये सब लोग बहुत आशंकित चुकी होते हैं कैमरा देखते ही, तो बहुत ही एक तरह से कहें कि बिल्कुल बात करने को तैयार नहीं। दो रुखी का वो हमसे अपनाया जा रहा है, जैसे हम लोग पता नहीं बेरुखी। कौन से कौन से देश से आए हुए हैं, इसी देश के नागरिक है, हम आपके सर है और टूट अंग है हम आपके। हमारे ऊपर रहम करो, कम से कम हमारे ऊपर कोई हमदर्दी दिखाओ, ये दिल भी खुश हो जाता। दर्द है, लिटरली मुझे रोना आ रहा है और मैं कुछ नहीं, मेरे पास शब्द नहीं है जो मैं आपसे कहना चाहूँ इससे आगे। थक चुके हैं हम। नहीं। ये भाई हमारे पिछले 10 साल से आ रहे हैं यहाँ पे, पूछिए इनसे कहाँ से आप, पूछिए इनसे कहाँ से हैं आप। क्या नाम है आपका? मेरा नाम आनंद आर्य है, अच्छा, मैं हरियाणा से हूँ। हाँ। भाई ने जो अपना दर्द, आप क्या करते हो? मेरी मैसेज पूरी इंडिया के लिए ये है, हम लोग भाई हैं, हम लोग मेरा- एक खून है, हमारा खून एक है, ये भाई, हम एक देश में रहते हैं। आदिल भाई ने जो कुर्बानी दी है, उमर भाई, आदिल ये भाई आदिल की बात कर रहे हैं। आदिल भाई ने जो कुर्बानी दी है, उसकी कुर्बानी को हम बेकार नहीं जाने देंगे। भारत देश के अंदर 10,000 हिंदू युवाओं का संगठन मेरा है हरियाणा के अंदर। सभी 10,000 हिंदू युवा संगठन की तरफ से मैं कहता हूँ, मेरा कोई भी मोमडन भाई कश्मीरी गलत नहीं है। अच्छा, एक मिनट, कोई भी कश्मीरी भाई मेरा यहाँ पर गलत समझ नहीं गया। है। आप क्या करते हो? मेरा अपना खुद का NGO चलाता हूँ मैं, कहाँ? यहाँ? सनातन धर्म के लिए। नहीं, यहाँ गुड़गांव में चलाता हूँ, तो यहाँ हरियाणा कैसे? मैं जानना यहाँ चाह मैं रहा 14 तारीख से घूमने के लिए आया अच्छा, घूमने के हूँ। लिए और 14 तारीख से 1 सेकंड के लिए भी मैं पहलगांव से बाहर नहीं गया हूँ। यहाँ के किसी भी लोकल की, किसी भी मोमडन की, हिंदू मुस्लिम की कोई भी एक्टिविटी नहीं है, सिर्फ एक आम एक्टिविटी है। मेरे साथ इंसाफ करो, मेरे चेहरे पे कालस मत लगाओ। और मैं कहता हूँ, यहाँ का जो युवा है, यहाँ का जो मोमडन है, वो अपनी पीड़ा के साथ मीडिया के सामने खड़ा है। मीडिया से मैं हाथ जोड़कर एक ही अनुरोध करता हूँ, इस मेरे कश्मीर के साथ जो घट रहा है वो सच्ची बताओ, ठीक है, और समझ इस गया। कश्मीर के युवा को बर्बाद होने से, यहाँ के किसान और मजदूर को बर्बाद होने से बचाओ। ठीक है, ठीक है, आप जरा यहाँ इनसे बात कोई करें। हिंदू मुसलमान की कोई लड़ाई बात नहीं, नहीं ठीक है, है। आप जरा इधर यहाँ के लोकल लोगों से बात करते हैं। आप बात करना चाहेंगे कोई? प्लीज, आप लोग यहाँ के लोकल हो, अपनी बात को। आपका क्या शुभ नाम है? शौकत अली जी। शौकत अली साहब, आप क्या करते हो? जी हमारा शॉप है इधर, किस चीज़ का? हैंडीक्राफ्ट का। किस चीज़ का? हैंडीक्राफ्ट का। तो शौकत अली साहब, मैं तो आप की आवाज़ दुनिया के सामने पहुंचाना चाहते हो। क्या फील करते हो, क्या एक्सप्रेस करना चाहते हो, क्या कहना चाहते हो सरकार से, मुल्क से? ऐसे चक्कर में पड़ गए, हमें बोलने की हिम्मत भी नहीं रही। अब ये जो हुआ है बहुत ही गलत हुआ है। और दूसरी बात यह है कि इसमें हमारा कोई दोष नहीं है। और दूसरी बात यह है कि अगर वो लोग आए जिन्होंने ये किया, आए कहाँ से और गए कहाँ? तीसरी बात यह है मेरी, यहाँ तकरीबन 10 लाख से ऊपर फौजी है, एक भी बंदा नहीं था उधर सिक्योरिटी का। सबसे बड़ा मसला ये है, सिक्योरिटी क्यों नहीं थी उधर? एक भी बंदा नहीं था। किसी से भी पूछ लीजिए आप, उधर कोई सिक्योरिटी का बंदा था? ये बहुत अहम सवाल है सिक्योरिटी लैब्स का। आपके पास आ रहा है, एक मिनट जरा लोकल से बात करने दो। बहुत अहम सवाल है सिक्योरिटी लैब्स का। 2 दिन पहले अमित शाह ने, गृह मंत्रालय के अधिकारियों ने जो ऑल पार्टी मीटिंग में कह दिया कि वो जो बैसरन घाटी के जाने का जो सिलसिला है वो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन को बिना पुलिस को जानकारी दिए टूर ऑपरेटर्स ने किया, और वो चूंकि जानकारी नहीं थी इसलिए कोई वहाँ पे डिप्लॉयमेंट नहीं थी, जिसको बाद में पता चला कि ये गलत है। वो सालों भर खुला रहता है, कुछ वक्त के लिए बंद रहता है। जेके एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से, जम्मू कश्मीर सरकार की तरफ से जो खबरें आ रही है कि वो ऑल पार्टी मीटिंग में जो ब्रीफ किया गया, जानकारी दी गई, वो तथ्यों से परे था। और दूसरी बात,
कि ये सरकार कैसे कह सकती है कि उन्हें पता नहीं था कि वहाँ 2000 लोग 1000 लोग जा रहे हैं। सैकड़ों घोड़े वाले होंगे, टैक्सी वाले होंगे, वहाँ से लोग जा रहे होंगे, वहाँ जमा हो रहे होंगे, जगह जगह से टूर ऑपरेटर के जरिए वहाँ आ रहे होंगे। तब सरकार कैसे कह सकती है कि उन्हें पता नहीं था, टूर ऑपरेटर्स ने बिना प्रोसीजर फॉलो किया अचानक खोल दिया? ये एक बड़ा सवाल है, ये सवाल पूछा जाना चाहिए। वही ये जिक्र कर रहे हैं और ये सवाल सिक्योरिटी से ज़रूर जुड़ा है कि अगर सुरक्षा बल होते, अगर उस घाटी में के चारों तरफ ऐसी सुरक्षा व्यवस्था होती तो शायद वो स्थिति नहीं आती। बहुत सारे ऐसे परिवार वाले जिनके बच्चे की मौत हुई, पिता की मौत हुई, खुलकर ऑन कैमरा सब जगह कह रहे हैं कि 40-50 मिनट तक वहाँ सिक्योरिटी फोर्सेस नहीं आई, फायरिंग करके मौतों का एक तरह से तांडव करके वो आतंकी चले गए, लेकिन सुरक्षा बलों की मौजूदगी नहीं थी। ये सवाल सुरक्षा बल केंद्र सरकार के लिए है। आप कुछ बीच में कहना चाह रहे हैं? मेरा एक सिंपल सा सवाल है, मुझे आज तक ये चीज़ समझ में नहीं आई। हाँ। क्या सिक्योरिटी सिस्टम सिर्फ पॉलिटिकल लीडर्स को सिक्योर करने के लिए है, कि क्या वो सिक्योरिटी सिस्टम ऐसे इंसिडेंट्स को उनसे बचने के लिए, उन चीज़ों को, ऐसे तत्वों को अवॉइड करने के लिए? ये मेरा पहला सवाल है। दूसरा, जिस हिसाब से, जिस हवाले से हम सिक्योरिटी वगैरह इस टाइम देख रहे हैं या उससे पहले भी जैसे चल रहा था, मैं कह रहा हूँ ना, हर एक कोने में कैमरास, हर एक कोने में सिक्योरिटी, हर एक कोने में बंकर। केपी रोड से अगर हम केपी रोड से स्टार्ट करें, जहाँ पे खनाबुल चौक से लेके पहलगाम तक, आप अनगिनत बंकर्स देखेंगे, अनगिनत सिक्योरिटी फोर्सेस देखेंगे। और ये जो बाईसरंग का इलाका है, इसमें रोज़ 2 से 3 हज़ार लोगों का आना जाना है, अप एंड डाउन चलता रहता था, जिसमें लोकल जो पॉनी राइडर्स वगैरह जो यहाँ पे लोकल घोड़े वगैरह चलाते हैं, और जो शॉल बेचने वाले हैं, जो भी अपना छोटा मोटा कारोबार, चाहे मैगी बेचने वाला हो या बड़े शॉल बेचने वाला हो, वो भी, उनका भी आना जाना। तो ये ऑन एन एवरेज 4 से 4,500 का रोज़ का आना जाना होता था। पहली बात, ये आज का नहीं है, ये इट्स फ्रॉम डेकेड्स। और दूसरी बात, अगर सिक्योरिटी है तो है कहाँ? देखिए, बेस कैंप कुछ ही मिनट के फासले पे है। कुछ घुड़सवार जो कि नीचे आए, जिन्होंने वहाँ टूरिस्ट को नीचे लाया, उसके बाद वो फिर से वापस चले गए और दूसरा ग्रुप भी लेके आ गए। उस पे नहीं आए, और उस टाइम जब दूसरा राउंड भी कर रहे थे, उस दूसरे राउंड पे भी कोई सिक्योरिटी पर्सनल, मुझे ये समझ में नहीं आया। ये बहुत बड़ा सवाल है हमारे जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं उन पे, जो अभी इस टाइम। और तीसरी बात साथ में ये है कि अगर हमारा कोई छोटा भाई या हमारी बहन बाहर आउट स्टेट में कहीं पढ़ती है, उनसे ये सवाल क्यों पूछा जा रहा है कि किसने किया? अगर मैं दिल्ली में बैठा हूँ और यहाँ पे ये घटना घटी है, मैं कैसे बोल सकता हूँ किसने किया? अगर मैं एक स्टूडेंट हूँ या मैं अगर जॉब करता हूँ, बल्कि सवाल उनसे पूछा जाएगा जिनके अंडर सिक्योरिटी आती है, वो तो सीधे सेंट्रल की गवर्नमेंट के अंदर आती है, जिसकी अकाउंटेबिलिटी। और यहाँ पे जब भी मैं ये बड़े कॉन्फिडेंस से कह रहा हूँ, जब भी पॉलिटिकल मूवमेंट या वीआईपी मूवमेंट होती है, 40 किलोमीटर के रेडियस, 50 किलोमीटर के रेडियस और 60 किलोमीटर के रेडियस पे सिक्योरिटी होती है, इंटरनेट शट किया जाता है। तो अगर ये इतनी बड़ी घटना घटी, सिक्योरिटी कहाँ थी? और इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किस सिक्योरिटी हेड के अंडर है? उनसे ये सवाल हमारा उनसे है। सही कह रहे हैं। जरा आप लोगों से बात करना चाहेंगे कुछ? हाँ, जब ये देश में हम लोग सुरक्षित नहीं हैं, तो हम किसी अन्य देश की क्या ही बात करें? हम अपने देश में नहीं घूम पाते हैं। मेरी बहन कलकत्ता से आती है, दिल्ली से आती है, अन्य स्टेट से आती है कश्मीर घूमने के लिए। जब वो यहाँ पे सिक्योर नहीं है तो कहाँ पे जाएगी वो सिक्योर? ये सवाल भी एक गवर्नमेंट से है हमारी। हम किस पे विश्वास करें आखिर? आप लोग कुछ अपनी बात कहना चाहेंगे? और लोग बात करने से कैमरे पे बच भी रहे हैं शायद। आइए, आप मैं जानना चाहता हूँ, आप क्या करते हो? क्या नाम है आपका? जी, मैं स्टूडेंट हो? हाँ, पहलगाम का रहने वाला हूँ। तो जो हुआ उसको लेकर आप क्या सोचते हो? मेरी सोच यही है कि हम खुद ही परेशान हैं, क्योंकि जैसे हमारे 27 वहाँ पर शहीद हुए, तो थोड़ा मुश्किल होता है। मतलब जैसे दुख हमारे घरों में भी है, ना कि हमारे अभी अंदर है, तो अभी हमारे घरों में भी दुख है। तो हम यही मतलब गवर्नमेंट से अपील करते हैं कि इस चीज़ को थोड़ा सा मतलब ग्राउंड लेवल पे जाके देख लो कि क्या हुआ है वहाँ पर। आप क्या सोचते हो? नहीं, लोग बात करने से बच रहे हैं। बेसिकली nobody wants to speak। अब पता नहीं, जैसे मैं अभी बात कर रहा हूँ, आई डोंट नो, मे बी शाम को
मे बी इट कुड बी, मे बी मुझे कॉल आया केयर अबाउट दैट। नहीं मैं फिर भी गलत कुछ नहीं बोला, हम मैं लोग फिर भी फैक्ट बोलते हैं। जब हम आज नहीं बोलेंगे कब बोलेंगे? मैं फिर भी ये कह रहा हूँ, आज नहीं बोलेंगे। हमारे मार्केट, हमारी दुकानें बंद है, हमारा कारोबार ठप है। अब कारोबार छोड़िए, आज हम लोग अपने देश की बात नहीं करेंगे, कब बात करेंगे? मैं तभी आपको कब कह तक रहा हम हूँ लोग डरेंगे this is the बात reason करने से? why क्योंकि people are हर एक जो भी मीडिया पर्सन यहाँ पे आया, गलत मैसेज लेके गया, गलत मैसेज लेके जाके उसको हिंदू मुस्लिम के साथ जोड़ रहा है, जो कि हम लोग नहीं चाहते हैं, जिसके खिलाफ हम लोग हैं, पूरी कश्मीरी कौम जिसके खिलाफ है। आज हम बिल्कुल आपके कैमरा पे आ रहे हैं और बोल रहे हैं ये चीज मत करिए, बहुत गलत चीज है, बहुत गलत चीज है। इस पे ना कि कश्मीर के ऊपर इम्पैक्ट पड़ेगा, पूरे देश पे इस पे बुरा इम्पैक्ट पड़ेगा। मेरी तो यही गुजारिश है पॉलिटिकल लीडर से हाथ जोड़ के, भाई जीने दो, हमें भी जीने दो, हम भी जीना चाहते हैं। वी वांट टू लिव ए नॉर्मल लाइफ, जैसे एक नॉर्मल बंदा, जैसे हम दिल्ली में, चेन्नई में, कोलकाता में, या हम पुणे चले जाते हैं, बॉम्बे, आई हैव बीन टू लॉट ऑफ स्टेट्स। जिस तरीके से वहाँ पे, थोड़ा मैं दूसरे लोगों से बात करूंगा, आपकी बात आपने कह दी। अब जिस तरीके से वहाँ पे एक नॉर्मल लाइफ चलती है, कोई हैंड टू माउथ हो, कोई बहुत बड़ा बिजनेस टाइकून हो, कोई छोटा व्यापारी हो, एक नॉर्मल शांति में शाम को अपने परिवार के साथ बैठना, एवरीथिंग इज, देखिए यहाँ पे मैं कह रहा हूँ, इट वाज फ्रॉम अ डेकेड, जो स्थिति यहाँ पे थी ना कुछ दिन पहले, इस जो ये इंसिडेंट हो उससे पहले, ये उरूज पे था। पहलगाम जो था वो उरूज पे था। मैं आपको कह रहा हूँ यहाँ पे पार्किंग के लिए भी जगह अवेलेबल नहीं थी। अच्छा ये बताओ, बीच में रोक रहा हूँ जी, कि क्या मकसद रहा होगा उन्होंने किया, जो नाम पूछकर, मजहब पूछकर, भाई क्या इंटेंशन रहा होगा इस तरह से? क्यों, क्या आज तक टूरिस्टों को नहीं मारा गया? तो क्या लगता है आपको, क्या कोई इंटेंशन होगा इसके पीछे दिमाग में कि ये हो जाए, कश्मीर में टूरिस्ट आना बंद हो जाए, देश में हिंदू मुसलमान के बीच तनाव हो जाए, धार्मिक उन्माद हो जाए, कुछ तो इसकी प्लानिंग होगी? देखिए सर, कोई एप्रीहेंशन आपको भी लगता होगा? कोई भी एक्ट करने से पहले अगर मुझे, इफ आई एम अवेयर ऑफ द एक्ट कि मैं ये क्या कर रहा हूँ, मुझे उसका इम्पैक्ट भी पता है। इट वॉज प्री प्लान्ड, इट वॉज प्लान्ड बाय होम, वी डोंट नो। अगर पता होता तो मैं बेशक आपको अभी बता देता कि हाँ भाई हमें पता है कि उसने किया, इसने किया। अब देखिए, इसमें एक प्रॉपर इंक्वायरी भी होनी चाहिए, ये भी दरख्वास्त है, और न्यूट्रल इंक्वायरी होनी चाहिए। आप बाहर से, जैसे देखिए इंडिया के ताल्लुकात हर किसी मुल्क से बहुत बेहतरीन है, खास यूएस से, जिनके बारे में बात, देखिए बहुत सारे, देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स विच आर इन माय माइंड, जो मैं बचपन से सुनता आ रहा हूँ कि विदेश से कोई आया और ये इंसिडेंट ऐसे हैपन हुए, बोला जाता है। छठी सिंहपुरा, यूएस से कोई आया था, प्रेसिडेंट आए थे, फिर उसके बाद बिल क्लिंटन का भी बोला कि वो उस दिन आए थे, तो यहाँ पे छठी सिंहपुरा वाकया हुआ। कुछ साल पहले 2 ग्रेनेड्स मारे गए टूरिस्ट बस पे डलगेट के पास। इंक्वायरी कहाँ है उसकी? कोई रिपोर्ट सामने नहीं है। मैं अभी तभी तो आपको कह रहा हूँ, दिस इज़ अ टोटल सिक्योरिटी लैप्स एंड दे आर आंसरेबल टू इट। आवर ओनली क्वेश्चन टू आवर पॉलिटिकल लीडर्स इज, अगर आप वहाँ पे बैठे हो, अगर सिक्योरिटी सिर्फ आप लोगों के लिए है, तो फिर जो हुआ उसमें आप तो 100% जिम्मेवार हो। मैं तभी तो, मेरा सवाल यही था कि सिक्योरिटी क्या आम जनता के लिए सिक्योरिटी नहीं है? क्या ये सिक्योरिटी सिर्फ पॉलिटिकल लीडर्स के लिए, जो 20-20 गाड़ियों की कॉन्वॉय चलाते हैं फॉर नो रीज़न? उनके बच्चे यहाँ घूमने आते हैं, 50-50 आर्मी वाले, 50-50 सीआरपीएफ वाले साथ होते हैं। जेकेपी तो रहने दीजिए, वो तो उनके साथ झाड़ू की तरह ही पीछे चलते हैं, उनका तो बेचारा वो तो लगे हुए हैं। मैं सेंट्रल गवर्नमेंट से यही पूछ रहा हूँ कि अगर आपके बंदे यहाँ आते हैं, चाहे पॉलिटिकल लीडर हो, चाहे कोई वीआईपी हो, चाहे कोई ब्यूरोक्रेट हो, जब उसके पीछे 20-20 गाड़ियों की कानवाई होती है, तो ये सिक्योरिटी लैब्स कैसे हो सकता है? और दिस इज़ लाइक, ये पहलगाम, ये मेन हब है, टूरिस्ट स्पॉट्स। मुझे लगता है कि JNK में वन ऑफ द बेस्ट टूरिस्ट स्पॉट्स, जहाँ पे आज तक ऐसा कुछ नहीं हुआ था। ये क्यों हुआ, इसकी तो हम मजम्मत कर रहे हैं, और ये कैसे हुआ, they have to answer it. सही बात, They have to वाजिब answer सवाल। आप कुछ कहना चाहते हो? हाँ? बोलने से बचना चाहते हैं, कुछ लोग वहाँ चले गए, हम उधर फिर आइए, इधर आइए। इधर लोग बोलने से बचना भी चाह रहे हैं। मुझे भी बहुत मुश्किल से 2-3-4 लोग बोलने को तैयार हुए, क्योंकि इन्हें लगता है कि पता नहीं कौन चैनल किस मकसद से रिकॉर्ड कर रहा है। आपकी बात सुनना चाहते हैं, आप जो भी बोलना चाहते हो। मैं बताऊं आपको यहाँ पे कोई क्यों नहीं आगे आ रहा है? एक जो बोलते हैं ना, गोदी मीडिया का डर बैठा हुआ है यहाँ पे। शक हो रहा है हमें, हर एक मीडिया के बंदे के ऊपर शक हो रहा है। क्या मैसेज लेके जा रहा है, क्या मैसेज दे रहा है आगे, इसीलिए आपसे लोग डर रहे हैं।
ऑब्वियसली डरेंगे। मैंने आपको पहले भी बताया, हम लोग अमन पसंद लोग हैं, हमारी तरफ से कोई भी गलत मैसेज नहीं जानी चाहिए। बार बार कश्मीर ने अमन दिखाया है, यहाँ के लोगों ने प्रेम दिखाया है। आने वाले हमारे यात्रियों को, हमारे टूरिस्ट को हमने यहाँ से प्रेम से बिहेव किया, जो कि हर एक कश्मीरी चाहता है मैं करूँ। एक पढ़ा लिखा नौजवान जो इस मार्केट में काम करता है, वो क्यों चाहेगा कि कोई ऐसी वायलेंस हो? उसकी रोज़ी रोटी, उसका घर परिवार उसी चीज़ से चलता है। अब इस चीज़ को ख़राब करने के लिए बहुत सारे हमारे मीडिया चैनल्स आ रही है, इसीलिए नहीं, आपसे जिन लोग लोगों डर ने रहे हैं। किया, जो टेररिस्ट हैं या उनके जो हैंडलर होंगे, चाहे वो पाकिस्तान में हो, जहाँ भी हो, उनका भी मकसद यही होगा कि इस तरह से अनरेस्ट हो जाए। जो 5 साल 4 साल से स्थितियाँ बेहतर हुई, टूरिस्ट आ रहे हैं, ऐसा हो जाए कि टूरिस्ट का आना बंद हो जाए, हिंदू मुसलमान हो जाए। उनका भी कोई इंटेंशन होगा, वेल प्लान्ड होगा। ये सर अब हम हिंदुस्तानियों को सोचना है कि उन्होंने जो करना था वो करके चले गए, उनका जो मकसद था वो करके चले गए। हम हिंदुस्तान में रहने वाले लोग हैं, हमें इस हिंदुस्तान को कैसे संवारना है, कैसे इसमें फूल उगाने हैं, ये हर एक हिंदुस्तानी जानता है। हम इस चीज़ को लेके नहीं बैठेंगे कि यहाँ पे हो गया भाई, आप छोड़ दो, इसको नहीं जानना है। आपकी आस्था है यहाँ पे अमरनाथ यात्रा। मैं आपसे सवाल करता हूँ, क्या आप अपनी आस्था छोड़ सकते हैं? आप अपनी अमरनाथ यात्रा छोड़ सकते हैं? नहीं छोड़ सकते। जिनको जाना नहीं है छोड़ जाते सकते हैं, चाहे नहीं छोड़ हम- सकते, हाँ, कतई नहीं छोड़ सकते। आपकी आस्था का सवाल है, आइए, स्वागत है। कश्मीरी कौम, कश्मीरी लोग सारे आपके साथ हैं। आइए, आपका ये नज़ारा आपके लिए है। यहाँ पे आपका अपना मुल्क है। जब आप अपने मुल्क में नहीं घूमेंगे, कहाँ घूमेंगे आप? चलिए, एक तकलीफ जब आप बात करेंगे तो जैसे इन्होंने कहा, वैसे भीतर से तकलीफ इन लोगों की झलकती है। आप लोग कुछ बात करना चाहेंगे? कहाँ की? हमसे नहीं की इन्होंने? नहीं, इन्होंने नहीं की बात, इनसे नहीं हुई ना, नहीं की इन्होंने। फ़ोन लगा लिया उन्होंने बात करने से बचने के लिए। पीछे देखो, आ जाओ, इधर आ जाओ, आ जाओ। देखो, एक मिनट रुकना। आप बात, आप लोकल है? नहीं है? बहुत मुश्किल है। आइए, चलिए, फ़िलहाल पहलगाम के इस मुख्य बाज़ार से, मेन मार्केट है, और जैसा कि मैंने कहा, एकदम टूरिस्ट ना के बराबर है। पूरा बाज़ार खाली है, छिटपुट इक्का दुक्का 1-2 गाड़ियाँ आ रही हैं। और 22 तारीख के पहले यहाँ भीड़ थी, और अगर आतंकी हमला ना हुआ होता तो यहाँ सड़क पर पैर रखने की जगह मई जून के महीने में नहीं होती। लेकिन उसके बाद एक सन्नाटा है, चिंता भी है कश्मीरियों में भी, यहाँ के लोकल लोगों में। जो आपने सुना, अब वहाँ कुछ लोग हैं, देखते हैं बात करेंगे कि नहीं, क्योंकि लोग बात करने से बचते हैं। इन्हें ये लगता है कि जिस तरह से इनकी छवि बना दी जाती है, या चैनल पर, या मीडिया के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए, इसलिए बोलने से भी परहेज़ करते हैं। और जाहिर है, अब देखिए, दिखाओ सामने, दिखाओ, इनसे बात करके देखते हैं। आप लोग कुछ बात कर सकते हैं? मैं बात करना चाहता हूँ दिल्ली से। हाँ? क्या शुभ नाम है आपका? माय नेम इज़ आबिद हुसैन पीर। ओके, आपका शॉप है यहाँ? हाँ, हमारा यहाँ शॉप है सर। आप सब लोगों की शॉप है? सब दुकानदार लोग हैं सर। तो चौथे दिन मार्केट खुला है? हाँ जी शायद सर। 3 दिन से बंद था। 3 दिन से बंद था। तो क्यों लगा आपको कि मार्केट बंद करना चाहिए 3 दिन? सर एक्चुअली हमको भी दुख है सर, ये जो ये जाने गई है, हम इनके दुख में शरीक है, क्योंकि जान गई तो वापस नहीं आ सकते हैं। हमारा बिज़नेस तो आएगा, आज नहीं तो कल आएगा, क्योंकि छोटे छोटे बच्चे थे, बुज़ुर्ग थे उसमें, क्योंकि हम भी उनके दुख में शामिल होना चाहिए। अब आज आपने चौथे दिन शॉप खोली है, हालांकि सैलानी टूरिस्ट तो ना के बराबर है। अगर वो हमला ना हुआ होता तो यहाँ सैकड़ों लोग आज हाँ होते। जी सर, हाँ जी सर। यहाँ तो पैर रखने की जगह नहीं थी आज, क्योंकि हमारा यहाँ लोकल रश भी रहता था, और हमारा टूरिस्ट पे ही ज़्यादा निर्भर करता है यहाँ पे। तो ये हमारा बदकिस्मती था कि हम यही चाहते हैं कि हम यही संदेश देना चाहते हैं लोगों को कि आप आइए, हम आपके साथ हैं, इंशाल्लाह शाना बशाना खड़ा रहेंगे। पहले भी थे, बदकिस्मती से कुछ बद अंसर लोगों ने यहाँ पे किया है। हम भी इसका निंदा करते हैं कि ये किन लोगों ने किया है, इसका पूरा तहकीकात होना चाहिए सर। हाँ। आप क्या कहना चाहते हो? कुछ कहना चाहते हो आप? जो हुआ, इंसिडेंट हुआ, उसके बारे में? ये बहुत बुरा हुआ, हमको भी बुरा लगा। हाँ। हम तीसरे दिन आज दुकान खोले हैं, यहाँ पे इंतज़ार कर रहे हैं। आपका किस चीज़ का? ये शॉल ओके। का। हाँ। जी सर। तो उनका भी मकसद जो
टेररिस्ट थे उनका भी मकसद यही होगा कि यहाँ टूरिस्ट आने बंद हो जाएं, कश्मीर में फिर ऐसे माहौल ख़राब हो जाए, कुछ हिंदू मुसलमान हो जाए, यही इंटेंशन होगा उनका। और क्या होगा सर, इसीलिए तो किया सर, हाँ। और क्या बात होगी। चलिए, आप कुछ बात करना चाहेंगे? जी सर, क्या शुभ नाम है आपका? मेरा नाम है खुर्शीद अहमद वानी। खुर्शीद साहब, कितने ये शॉप आपकी है? जी सर। कितने साल से है यहाँ? सर 5-10 साल से। 10 साल से। तो जिस दिन हुआ 22 तारीख को बैसरन में, आप लोग यहाँ शॉप पे बिल्कुल होंगे? सर, उस दिन हमारी दुकान में उस समय भी कस्टमर थे, लेकिन बदकिस्मती से अचानक आवाज़ आई तो कस्टमर फिर सब चले गए और एकदम सन्नाटा छा गया। फिर उसके अगले दिन से लगभग बिल्कुल सर, पहलगाम खाली हो बिल्कुल गया। खाली हो गया तो सर। क्या कहना चाहते हो, क्या फील करते हो आप? सर क्या बहुत तो नुकसान हुआ है, लेकिन बात ये है, नुकसान की बात नहीं है, लेकिन जो मतलब यहाँ पर वो लोग मरे हैं उनका हम पूरी मजम्मत करते हैं, वो हमें बहुत दुख है सर उसका। बेकसूर मारा गया उन लोगों को, लेकिन बहुत ख़राब हुआ, बहुत बुरा हुआ है। तो आप क्या कहना चाहते हो सरकार से, कोई बस संदेश या तहकीकात देश होनी को? चाहिए सर, बिल्कुल तह तक होने चाहिए, मतलब तहकीकात अच्छी तरह होने चाहिए कि जो इसमें मुलवस है उनको सरेआम लाना चाहिए और फांसी भी देना चाहिए उनको लोगों को। चलिए आगे आते हैं। तो फिलहाल इस पहलगाम के इस बाज़ार से, जिसमें लगभग पूरी तरह से सन्नाटा है, इस वीडियो को ख़त्म करता हूँ। लोग बहुत हैं लेकिन बोलने से परहेज़ कर रहे हैं, गुरेज कर रहे हैं, बहुत मुश्किल से कुछ बातें करते हैं। देखते हैं, फिर मुलाकात होगी किसी और जगह से, किसी और वीडियो में। फ़िलहाल